क्या तुमने कभी सोचा कि हमें अचानक हिकअप से हिचकी क्यों आने लगती है? असल में हमारे लंग्स के ठीक नीचे एक मसल होती है जिसे डायफ्राम कहते हैं, जिसका काम सांस को अंदर बाहर खींचने का होता है। जब तुम आराम से सांस लेते हो तो ये बिल्कुल स्मूथ चलता है, लेकिन जब तुम बहुत जल्दी जल्दी खाना खाते हो या बहुत जल्दी जल्दी पानी पीते हो तो तुम्हारी वगस नर्व इरिटेट हो जाती है और इसे डायफ्राम को गलत सिग्नल भेजती है। इससे डायफ्राम अचानक से सिकुड़ने लगता है और जैसी हवा तेजी से अंदर खींची जाती है, हमारा वोकल कॉर्ड अचानक से झटके के साथ बंद हो जाता है, जिससे आवाज निकलती है। तो अगली बार हिचकी आए तो समझ जाना कि कोई याद नहीं कर रहा, बस दिमाग को गलत सिग्नल पहुंच रहा है।